So happy Christmas to all of you. I am going to give the same message in Hindi. And maybe I will try to translate it in Punjabi as well. So here is my friend. Who is going to translate this Hindi message into Punjabi? Today is Christmas. Aaj Christmas hai. What does Christmas mean to you? Christmas da matlab ki hai tuhade layi? Christmas is not about Santa Claus or Christmas tree. Christmas koi Santa Claus ya Christmas tree nahi hai ga. To fir Christmas kya hai? Fir Christmas hai ki? Kiska janmadin manata hai aaj sansar? ਕਿਹਦਾ ਜਨਮਦਿਨ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਅੱਜ ਪੂਰੇ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹਮ ਆਪਕੋ ਬਤਾਨੇ ਕੇ ਲਈ ਯਹਾਂ ਪਰ ਆਏ ਹੈ ਅਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸਣ ਦੇ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਦੇਖੀਏ ਆਪਕਾ ਔਰ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਹੀ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਕਰਤਾ ਹੈ ਇੱਕ ਹੀ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਹੈ ਜਿਸਨੇ ਹਮ ਸਭ ਕੋ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਡਾ ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਹੀ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਹੈ ਜਿਸਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਉਹ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਹਮਸੇ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਤਾ ਹੈ ਔਰ ਨਹੀਂ ਚਾਹਤਾ ਕਿ ਹਮ ਮੇਸੇ ਕਿਸੇ ਕਾ ਵਿਨਾਸ਼ ਹੋ ਉਹ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀ ਨਾਸ ਹੋਵੇ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਇਹ ਵੀ ਕਹਤਾ ਹੈ ਬਾਈਬਲ ਮੇ ਕਿ ਹਰ ਮਨੁਸ਼ ਕੇ ਅੰਦਰ ਪਾਪ ਕਾ ਸੁਭਾਅ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸੇ ਪਾਪ ਕੋ ਕਰਤਾ ਹੈ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਪਾਪ ਆ ਪਾਪ ਦਾ ਸੁਭਾਅ ਆ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਗਲਤ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰਦਾ ਆ ਤੋ ਆਪ ਹੀ ਬਤਾਓ ਮੁਝੇ ਜਬ ਆਪਕੇ ਔਰ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਪਾਪ ਹੈ तो फिर हम परमेश्वर से अपना रिश्ता कैसे जोड़ सकते हैं क्योंकि परमेश्वर तो पवित्र है उसमें कोई पाप नहीं है तो फिर तुसी दसो किवें असी परमेश्वर नाल अपना रिश्ता बना सकते हैं क्योंकि असी ते खुद पापी हां साडे विच हर एक इंसान पाप नाल भरिया होया है बाइबल सिखाती है कि परमेश्वर को कोई रीति रिवाज से प्रसन्न नहीं कर सकता बाइबल सिखाती है कोई भी रीति रिवाज धार्मिक काम परमेश्वर नु खुश नहीं कर सकता तो फिर परमेश्वर प्रसन्न कैसे होता है ता फिर किवें होवेगा खुश परमेश्वर एक ही तरीका है वो आपके और मेरे हृदय को दिल को देखता है तरीका सिर्फ एक है वो तो हड्डे अते साडे सारे दिलां नु देखता है क्या हमारे दिल में पाप है की साडे दिलां दे विच पाप है वो देख सकता है वो सर्वशक्तिमान परमेश्वर है वो देख सकता है वो सर्वशक्तिमान परमेश्वर है अगर उसको हमारे दिल में पाप नजर आता है जेकर उन्हों साडे दिल दे विच पाप दिखदा है पाप किसी भी तरह का हो सकता है झूठ बोलना भी पाप है चोरी करना भी पाप है व्यभिचार करना भी पाप है हिंसा करना भी पाप है नशा करना भी पाप है जो हम आजकल टीवी फिल्मों में वीडियोस देखते हैं इंटरनेट पर बुरी बुरी अश्लील वीडियोस उन सबको परमेश्वर व्यभिचार कहता है वो सब भी पाप है ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਪਾਪ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਝੂਠ ਬੋਲਣਾ ਲੜਾਈ ਕਰਨਾ ਝਗੜੇ ਕਰਨਾ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਲਤ ਵਿਚਾਰ ਰੱਖਣਾ ਵਿਭਚਾਰ ਕਰਨਾ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਪਾਪ ਹੈ ਜੋ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੁੱਟ-ਕੁੱਟ ਕੇ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਇਸ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦਾ ਨਸ਼ਾ ਕਰਨਾ ਪਾਪ ਹੈ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਸ਼ਾ ਕਰਨਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਪਾਪ ਹੈ ਅਗਰ ਕੋਈ ਆਪਣੀ ਪਤਨੀ ਨੂੰ ਮਾਰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਪਾਪ ਹੈ ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਆਪਣੀ ਘਰਵਾਲੀ ਨੂੰ ਮਾਰੇ ਕੁੱਟੇ ਤਾਂ ਉਹ ਇੱਕ ਪਾਪ ਗਿਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਗਰ ਆਪ ਕਿਸੇ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਮੇਂ ਨਫ਼ਰਤ ਰੱਖਤੇ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਪਾਪ ਹੈ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਖਿੱਚਦੇ ਹੋ ਉਹਨੂੰ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ ਤਾਂ ਉਹ ਇੱਕ ਪਾਪ ਮੰਨਿਆ ਜਾਵੇਗਾ ਅਗਰ ਆਪ ਆਪਣੇ ਪੜੋਸੀ ਸੇ ਜਲਤੇ ਹੈ ਈਰਸ਼ਾ ਰੱਖਤੇ ਹੈ ਤਾਂ ਪਾਪ ਹੈ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਗਵਾਂਢੀ ਨਾਲ ਈਰਖਾ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਇੱਕ ਪਾਪ ਹੈ ਅਬ ਆਪ ਮੈਨੂੰ ਬਤਾਈਏ ਕਿ ਕੀ ਹਮ ਮੇ ਸੇ ਕੋਈ ਐਸਾ ਹੈ ਜੋ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜਾ ਹੋ ਕੇ ਕਹਿ ਸਕੇ ਕਿ ਮੈਨੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਪਾਪ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਕੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਅਜਿਹਾ ਮਨੁੱਖ ਹੈ ਜੋ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜਾ ਹੋ ਕੇ ਇਹ ਕਹਿ ਸਕੇ ਕਿ ਉਹਨੇ ਕਦੇ ਕੋਈ ਪਾਪ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ मैं नहीं समझता कि एक भी ऐसा मनुष्य है इस पृथ्वी पर मैं नहीं समझता कि कोई एक मनुख अजिहा है जो कहे कि मैं खुद कभी कोई पाप नहीं कीता आप जहां पर नौकरी करते हैं वहां पर आपको जवाब देना पड़ता है हर बात के लिए अगर आपके चार्ज में जो पैसा रखवाया जाता है उसमें से कोई पैसा गुम हो जाए तो आपको जवाब देना पड़ता है जिथे भी तुसी काम करते हो जिथे भी काम करते हो उथे तुसी जवाबदेही हुंदे हो ਜੇਕਰ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਗਵਾ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਪੈਸਾ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸ ਦਾ ਹਰਜਾਨਾ ਭਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਜਦ ਆਪਸੇ ਕੋਈ ਅਪਰਾਧ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਆਪ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਕੋਈ ਕਾਨੂੰਨ ਤੋੜਦੇ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪ ਅਪਰਾਧੀ ਕਹਲਾਤੇ ਹੈ ਕਾਨੂੰਨ ਕੀ ਨਜ਼ਰ ਮੇਂ ਔਰ ਅਦਾਲਤ ਮੇਂ ਆਪਕਾ ਨਿਆਂ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਗਲਤ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੜਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਜੱਜ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਸਜ਼ਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਐਸਾ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ कि हमने अगर इतने सारे पाप किए हैं और आगे भी करते रहेंगे
तो जो सृष्टिकर्ता परमेश्वर है जिसने हमें बनाया है वो हमें ऐसे ही छोड़ देगा। तो फिर इवें किवें हो सकता है कि जेडे ऐसे गुनाह गलतियां पाप कीते हन परमेश्वर सानू बिना सजा दिते सानू किवें छुटकारा दे सकता है? ये संभव नहीं है क्योंकि वो न्याय करने वाला परमेश्वर है जिसने हमें बनाया है मुझे और आपको। ये संभव है ही नहीं क्योंकि परमेश्वर ने सानू बनाया है। वो न्याय करने वाला परमेश्वर है। वो न्याय करने वाला परमेश्वर है। वो न्याय पसंद करता है। उन्हें न्याय पसंद है। न्याय के आधार पर हम सब के पापों को दंडित किया जाएगा। न्याय के आधार दे उते तो हनु ते मैनू दंड मिलेगा। लेकिन वो सिर्फ एक न्यायाधीश नहीं है, वो एक पिता भी है। पर वो सिर्फ एक जज नहीं हैगा, वो न्याय करने वाला नहीं हैगा, वो एक पिता भी हैगा यार। और पिता अपने बच्चों से बहुत प्रेम करता है। ते पिता, हर पिता अपने बच्चे दे नाल बहुत प्रेम करता है। एक प्रेम करने वाला पिता क्या कभी ये चाहेगा कि उसके बेटे को या बेटी को दंडित किया जाए? एक प्रेमी पिता कदे ये सोच सकता है कि वो अपने बच्चे नो एक दंड दवे? नहीं सोच सकता, क्योंकि वो उससे प्रेम करता है। और ठीक इसी तरह परमेश्वर नहीं चाहता कि हमें हमारे पापों का दंड मिले या हम नरक जाएं। वो नहीं चाहता। परमेश्वर कदे भी अजह नहीं चाहते कि वो अपने बनाए हुए हथाने इंसान नो वो कोई भी दंड दे। वो नहीं चाहता कि हम नरक जाएं। वो नहीं चाहता कि असी साडे विचों कोई भी नरक की अग विच जावे। तो उसका समाधान क्या है? क्योंकि हम सब ने तो पाप किया है, हम सब तो नरक के अधिकारी हैं। तो फिर एदा की समाधान होवेगा? क्योंकि साडे विचों हर एक मनुख ने पाप किया है। हम सब नरक के अधिकारी बनते हैं उस हिसाब से। असी सारे नरक के अधिकारी बनते हैं इस हिसाब के नाल। लेकिन परमेश्वर ने अपना प्रेम हम पर बरसाया। पर परमेश्वर ने साडे नाल बहुत ज्यादा प्रेम किया। उन्हें अपने प्रेम की वर्षा की थी साडे उते। हमें नरक से बचाकर स्वर्ग ले जाने के लिए उसने कुछ किया आज से 2000 साल पहले। सानू नरक दी अग तो बचाने दे लई उन्हें आज तो 2000 पहला कुछ किया। वो स्वयं मानव रूप धारण कर पृथ्वी पर आया जिसका नाम था यीशु मसीह। परमेश्वर खुद इंसान का रूप धर के धरती दे उते आया जिहदा नाम यीशु मसीह सी। परमेश्वर किसी एक धर्म का या किसी एक जाति का या किसी एक देश का नहीं होता, वो सबका होता है। परमेश्वर किसी भी देश जाति धर्म का नहीं होता। परमेश्वर पूरी मनुखता दे लई सारे का सांझा होता है। वो सारी पृथ्वी का होता है। वो पूरी धरती का होता है। वो सारे मनुष्यों से समान प्रेम करता है, चाहे कोई गरीब हो, अमीर हो, छोटा हो, बड़ा हो। वो सारे नाल इको जिहा प्यार करता है, चाहे कोई अमीर होवे, गरीब होवे, झुग्गी झोंपड़ी च रहे, चाहे वड्डे महलां विच रहे। इसीलिए वो जो परमेश्वर 2000 साल पहले पृथ्वी पर आया उसका नाम यीशु मसीह था। उसने क्या किया? मनुष्य को उसके पाप के दंड से बचाने के लिए उसने क्रॉस पर, सलीब पर, क्रूस पर अपना बलिदान दिया, हमारे पापों का दंड भुगता। तो की कीता यीशु मसीह ने? उन्हें स्वर्ग नु छड्या ते धरती उत्ते आया। उन्हें क्रॉस ले साडे लिए, मेरे अते तुहाडे पापां दे लिए, ताकि हम सब के पापों को वो न्याय पूर्वक क्षमा कर सके, ताकि साडे सारे दे पापां नु एक न्याय दे आधार दे उत्ते वो सानू माफ कर सके। वो बलिदान यीशु मसीह ने आज से 2000 साल पहले दिया, जिसके बारे में हम आपको बताना चाहते हैं कि अगर आपको लगता है कि आपने कभी जीवन में कोई पाप किया है, कभी झूठ बोला है, कभी क्रोध किया है, छोटी मोटी चोरी की है, अपने देश का कानून तोड़ा है, या आपने कभी नशा किया है, व्यभिचार किया है, तो आपके अंदर पाप है। अगर आपको ऐसा लगता है तो असी तुहानू ये दसना चाहते हाँ, तुहाडे विचों जेकर किसी भी मनुख ने झूठ बोलिया है, चोरी की है, गलत विचार रखा है, व्यभिचार किया है, कोई भी किसी भी तरह का नशा किया है, तो असी दसना चाहते हाँ कि तुहाडे अंदर पाप है। अगर आपने कभी अहंकार किया है, धन का लोभ किया है, स्वार्थ किया है, पड़ोसी से ईर्ष्या की है, जेकर तुसी किसी नाल ईर्ष्या कीती है, पड़ोसी नाल प्यार नहीं करदे, तुसी किसी नूं धोखा दिंदे हो, तो एक पाप है। अगर तुम्हारे अंदर अहंकार है तो वो पाप है। जेकर तुहाडे अंदर अहंकार है तो एक पाप है। अगर आपको लगता है कि आपने इनमें से कोई भी पाप किया है तो आज आपके लिए सुनहरा मौका है। जेकर तुहाडे विचों किसी नूं भी ये लगता है कि तुसी कदे भी कोई पाप किया है तो ये तुहाडे लिए एक सुनहरी मौका है। आज आप अपने पापों से, अपने गुनाहों से क्षमा मांग सकते हैं, पश्चाताप करके
यीशु मसीह से अपने सारे गुनाहों की क्षमा मांग सकते हैं, क्योंकि यीशु मसीह ने आपके सारे पापों का दंड क्रॉस पर भुगत लिया आज से 2000 साल पहले। तो तुसी आज यीशु मसीह को दुआ करके अपने सारे पापों का इकरार करके उन्होंने मुक्तिदाता उद्धारकर्ता स्वीकार करके, क्योंकि यीशु ने आज से 2000 साल पहले आपके सारे पापों का दंड भुगत लिया क्रॉस पर, क्योंकि तो हाड़े सारे पापों का एक भुगतान किया यीशु मसीह ने न्याय के आधार के उत्ते, तो हाड़े लिए सूली चढ़ गया, स्लीब उन्हें अपने उपर ले ली 2000 साल पहला। और वो कहता है कि अगर तुम अपने पापों से मन फिरा कर मुझे अपना परमेश्वर स्वीकार करते हो, एकमात्र उद्धार करता और परमेश्वर, तो मैं तुम्हारे सारे पापों को क्षमा कर दूंगा, क्योंकि मैंने एक सच्चा पिता होने के नाते तुम्हारे सारे पापों का बलिदान क्रॉस पर दे दिया है। तो यीशु मसीह कहते हैं न्याय के आधार के उत्ते तुहाडे सारे जिन्ने भी पाप हैं उन्होंने सारे नूं मैं अपने उपर ले लिया, अते तुहाडे बोझ नूं हल्का करन दे लई जेकर तुसी विश्वास करते हो तो यह सब तुहाडे लई मुफ्त होगा। ये एक सुसमाचार है जो हम आपको देना चाहते थे। तो आप अपने पापों से मन फिराकर यीशु को अपना उद्धारकर्ता स्वीकार कर सकते हैं। ये सुनहरा मौका है। उसका अर्थ ये है कि आपका उद्धार हो जाएगा। अगर आपकी मृत्यु होती है कभी भी, तो मृत्यु के बाद आप सीधा स्वर्ग जाएंगे। इसलिए नहीं कि आप बहुत अच्छे मनुष्य हैं, बल्कि इसलिए कि आपने जो पाप किए थे उसका दंड यीशु मसीह ने भुगत लिया और आपने यीशु मसीह के उस बलिदान को स्वीकार कर लिया और उसको अपना परमेश्वर स्वीकार कर लिया। तो एक खुशखबरी है जो तुसी विश्वास करोगे यीशु मसीह दे उत्ते कि उन्हें तुहाडे सारे पापा नूं अपने उपर लैके अपनी जान दे दी इस न्याय के बदले कि जो सजा तुहानूं मिलन वाली सी वह मसीह ने अपने उपर लै ली। जेकर तुसी ये विश्वास करते हो कि यीशु मसीह ने तुहाडे लई आए अते उन्हें अपनी जान दे दी, तो तुसी स्वर्ग राज दे विच अधिकारी हो सकते हो सिर्फ विश्वास करन दे नाल। और अपना जीवन यीशु मसीह के वचन को देकर यानी बाइबल को उसके आधार पर जीवन जीने का जो निर्णय आप लेते हैं उसके आधार पर परमेश्वर आपको अनंत काल का जीवन देगा। तो जब तुम अपना जीवन उस उद्धारकर्ता मसीह को देते हो तो वो तुहानू स्वर्ग विच लेके जाएगा। और बाइबल के आधार पर जब आप चलेंगे तो आप पापों से दूर रहेंगे। जब तुम बाइबल के आधार पर अपनी जिंदगी में जियोगे तो तुम सारे पापों से दूर रहोगे। उसी तरह आप परमेश्वर को प्रसन्न कर सकते हैं। दूसरा कोई तरीका नहीं है। सिर्फ यही एक तरीका है जिससे ना तुसी अपने खुदा तुसी अपने परमेश्वर को खुश कर सकते हो। मैं आपको बताना चाहता हूं कि इतिहास इस बात का गवाह है कि यीशु मसीह जब क्रॉस पर मारा गया उसके तीसरे दिन वो अपनी कब्र से जीवित हो उठा, क्योंकि उसने ये भविष्यवाणी पहले कर दी थी कि जब मैं मानव जाति के पापों का दंड भुगत लूंगा उसके तीसरे दिन मैं कब्र से जी उठूंगा। तो मैं तुहानू ये दसना चाहता हाँ ये एक इतिहास है। यीशु मसीह ने तुहाडे लिए अपनी जान दिती अते वह गड्या गया ते तीजे दिन वह मुरदियां दे विचों जी उठिया। एक सच्ची गल है, मूर्खता की गल नहीं है। जेकर तुसी इस दे उपर विश्वास करते हो तो तुसी उद्धार पा सकते हो। इसके पूरे सबूत है इतिहास में। ये पूरे सबूत मौजूद हैं इतिहास दे विच। इसके आगे मैं बताना चाहता हूँ कि तीसरे दिन जी उठने के बाद 40 दिन तक वो अपने शिष्यों को बताता रहा, समझाता रहा कि परमेश्वर का राज्य क्या है, पापों से क्षमा कैसे मिल सकती है, स्वर्ग के अधिकारी आप कैसे बन सकते हैं, परमेश्वर से आपका रिश्ता कैसे जुड़ सकता है। उसके बाद वो शरीर समेत स्वर्ग में उठा लिया गया। तो मैं तुहानू दसना चाहता हाँ जो यीशु मसीह 3 दिन बाद जी उठे दोबारा, क्योंकि वह परमेश्वर से उसके ऊपर मौत राज नहीं कर सकी, फिर वह 40 दिन तक इस धरती के उपर रहा। वह अपने चेलियां सिखाता रहा कि तुसी पाप तो किवें दूर रह सकते हो, उन्हें एक रस्ता दिखाया सानू परमेश्वर नाल मिलाने के लिए। तो अगर आज आप अपना जीवन यीशु मसीह को देते हैं तो मेरे दोस्त मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज ही आपको सभी पापों से क्षमा मिल सकती है, आपका उद्धार हो सकता है और आप अनंत काल में प्रवेश कर सकते हैं। तो जेकर तुसी अजे विश्वास करते हो कि यीशु मसीह ने तुहाडे ते मेरे पापां दे लई अपनी जान दित्ती, तो तुसी ओ अनंत काल दा जीवन पा सकते हो जिस दे विच कदे भी कोई इंसान मरेगा नहीं। आज ही अगर आप चाहें तो यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता स्वीकार करके अपने पापों से मन फिरा सकते हैं। जेकर तुसी चाहुंदे हो तो तुसी अज ही अपने पापां नूं मन के उन्हां नूं छड्ड के यीशु मसीह पर विश्वास करके तुसी अनंत काल दा जीवन पा सकते हो। यही है क्रिसमस का सुसमाचार, द गुड न्यूज ऑफ क्रिसमस। यही है असली ते सच्ची खुशखबरी जो तुहाडे सारे इलाका वासियां लई असीं दे रहे हां। गॉड ब्लेस यू ऑल, हैप्पी क्रिसमस। परमेश्वर तुहानू आशीषित करे।
हैप्पी क्रिसमस। तो हम लोग आज प्रचार के लिए बाहर गए थे 25 दिसंबर टीजीसी द गुड क्रॉस मिनिस्ट्री, बहुत मजा आया, प्रचार किया, पर्चे बांटे, सबने आनंद मनाया। तो आज हम लोग यीशु मसीह का जन्मदिन मनाते हैं, तारीख कहीं पर लिखी नहीं है बाइबल में, लेकिन हम लोग जो है आनंद मनाते हैं कि हमारा उद्धारकर्ता जन्मा था। तो आज हम इनके साथ हैं, संजीव, विवेक और बिंदु और रेणु, ये चारों एक परिवार के हैं जिन्होंने बड़े खुले दिल से हमको घर दिया। तो हम ये केक काटने जा रहे हैं आज क्रिसमस के उपलक्ष्य में। तो आइए हम रिक्वेस्ट करते हैं विवेक से, जिन्होंने बहुत बढ़िया प्रचार किया, वो केक काटेंगे। चलिए, इट्स हैप्पी बर्थडे जीसस क्राइस्ट। ओके, वेरी नाइस। चलो, सबसे छोटा बच्चा क्या है? वो तो प्रियांशु का था। अब यहाँ पर सहज है, तो सहज को दे दो सबसे पहले। ओके, एक कहानी बड़ी सुहानी तुमको सुनाते हैं। यीशु राजा जन्मा जगत में सबको बताते हैं। ओ पापों से छुड़ाने वाला, शांति दिलाने वाला, हमको बचाने वाला यीशु आया है। ओ हालेलुया आमीन, हालेलुया आमीन, हालेलुया आमीन। ओ चमका है तारा, रोशन हुआ जग सारा। आज जगत में यीशु जन्मा, दूर हुआ अंधियारा। स्वर्ग से दूतों ने लोगों को बताया, चनी में है बालक को लिटाया। बालक से मिलने बड़े बड़े लोग आए, तारे ने उनको मिलाया। ओ एक कहानी बड़ी सुहानी तुमको सुनाते हैं, यीशु राजा जन्मा जगत में सबको बता।